एक रात शेरू अकेला अपनी बाइक साइकिल पर जा रहा था। रास्ते में एक लड़की मिली, उसने हेलो कहा और फिर शेरू के साथ साइकिल चलाने लगी। शेरू आगे देखता है तो वही लड़की रोड पर खड़ी होती है। जब वो पीछे देखता है तो वो एक चुड़ैल बन जाती है। डर के मारे शेरू तेज से अपने घर की तरफ भागता है। जब वो घर पहुंचता है तो देखता है कि वही लड़की उसके बिस्तर पर सो रही है। डर के मारे वो जंगल की तरफ दौड़ता है। अचानक कोई उसे जगाता है तो पता चलता है कि वो उसके पापा होते हैं। शेरू एकदम से उठ बैठता है क्योंकि उसके पापा तो कब का गुजर चुके होते हैं। क्या आप जानते हैं शेरू के साथ क्या हुआ?